हेलो गाइस, आप लोगों का स्वागत है मेरा नेक्स्ट ब्लॉग में। आज है बेबी पैरेट का डे 25। आज लास्ट डे है। मैं डे क्लोज कर रहा हूँ, तो आज फाइनली लास्ट डे दिखा देता हूँ, उसके बाद डे क्लोज कर दूँगा। तो चलो उसको फिट कराता हूँ। गाइस देखो, आज दाल बॉयल करके लाया हूँ, तब भी नहीं खा रहा है। क्या खिलाऊँ इसको, बोलो। इतना कुछ दे रहा हूँ, नहीं खा रहा है। देखो देखो, मुंह से फेंक दे रहा है। उसको क्या खिलाओ, बोलो गाइस। देखो, खाना खिला रहा हूँ तो खाना नहीं खा रहा है, कहाँ उठ रहा है। देखो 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 देखो, कहाँ जाएगा उसको खुद नहीं पता। देखो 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 देखो। देखो गाइस, मेरा बड़ा वाला पैरेट खुद से खा रहा है। देखो, खा खा ला, हाँ खा ला। हाँ हाँ हाँ, अच्छा हुआ अच्छा हुआ। टेस्टी बा, टेस्टी टेस्टी बा। मुंडी हिला रहा है, टेस्टी है। देखो, और इधर है, खाना नहीं खा के सिर्फ चिल्ला रहा है। देखो, इसको भी देखता हूँ खुद से देख के। देखो, उसको खाना दे दिया हूँ, देखता हूँ खाता है कि नहीं। जो नीचे जो जो खो खो। नहीं खाएगा, नहीं खाएगा। देखो ताक कैसे रहा है। देखो गाइस, सतुआ ले लिया हूँ, बेबी पैरेट को खिलाऊंगा। देखो देखो कैसे लफा रहा है, लफाना सीख गया है। देखो, अब इसको जोर जबरदस्ती खिलाना पड़ेगा, इसलिए भाग जा रहा है। जोर जबरदस्ती खिलाऊंगा इसलिए भाग जा रहा है। हाँ, कू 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 कर रहा है। खाना तो पड़ेगा, तुम खाना नहीं खाते हो, तुमको तो खाना पड़ेगा। हाँ खाना तो खाना पड़ेगा, तुम खाना नहीं खाते हो। हो गया खाना, हाँ हो गया है। गाइस, आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया तो एक लाइक एक सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। आज के लिए बाय बाय।